अल्लाह इज्जत दे तो कोई जलील नहीं कर सकता। करने दे हसद वालों को जितना वो आपसे हसद करते हैं। लोग कहते हैं फलाना मुझसे बड़ा जलता है, तो मैंने कहा वो तो फायदा कर रहा है आपका, इसलिए लोगों को जलने दे। तो हम लोग जो है वो बिला वजह, लेकिन हसद भी किसी किसी से होता है। अब मेरे जैसा बंदा उठ के ये कहना शुरू कर दे कि लोग मुझसे हसद करते हैं, तो उसकी खुशफहमी है ना भाई, वहां भी रह गए हसद करने के लिए। यानी बिला वजह कुछ लोगों को ना बुखार भी चढ़ गया। वो कभी कभी खवातीन बच्चे को दम कराने के लिए लाती हैं, तो कहती है बच्चा बड़ा सोना है, तो इसको नजर लग गई। माँ की नजर में तो सोना ही होता है ना, लेकिन वो उसको दम करते वक्त बंदे को ख्याल आता है कि जे इनू भी नजर ही लगनी है, तो फिर उन्होंने दम होना चाहिए जिन्हें इनू नजर लाई है। दम तो उसको अब होना चाहिए जिसने इसको नजर लगा दी। लेकिन अम्मा की नजर में तो बेटा